हे गाइस, वेलकम बैक विद अनदर वीडियो। आज हम फिर से GTA 5 के कुछ अमेजिंग स्टंट पे रिएक्ट करेंगे। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। ऑलराइट जी गाइस, ये हमारे पास काफी अच्छी अच्छी गाड़ी हैं और उनके साथ सारे सुपर हीरोज हैं जो कि इन गाड़ियों को पार्क करेंगे। ओके, ये पहले पे डेडपूल है और फिर बैटमैन है और गोकू है ड्रैगन बॉल जी के और मिस्टर जीरो है। ऑलराइट, ओह ये पता नहीं कौन है। ओके, ये सुपरमैन भी है। ओह अमेजिंग, काफ़ी अच्छे लग रहे हैं सभी। ओके, गाड़ियाँ भी अच्छी हैं गाइस। ओके, सुपरमैन आई थिंक स्टार्ट करेगा। ओके, सुपरमैन गाड़ी में बैठ चुका है। ओके, गाड़ी स्टार्ट हो गई है। ऑलराइट, ओहो, ओके सुपरमैन काफ़ी कूल जा रहा है। ऑलराइट, हाँ सही जा रहा है। काफी ज्यादा स्टेयर्स हैं यहाँ पे। ओके, और इसको गाड़ी भी अच्छी मिली है। सही जा रहा है अभी भी तक। कूल, सही जा रहा है। ओ गाड़ी ज्यादा इसको शॉक लगे है ना। ओह गाइस, ये गिर गया। सुपरमैन गया। ओके, दोबारा से उसको लाइफ मिली है। ओके, ऊपर आया। ओह ओके गाइस, ये इसने पार्क कर लिया है। गाइस, ये जीत गया है। ओके, ये इस बंदे की बारी है। इसकी गाड़ी भी अच्छी लग रही है। इसके पास रेंज रोवर है। ओके, ओ ओके ओके, सही जा रहा है ये भी। राइट राइट, सही है। ओके, ओह इसको थोड़ा सा मसला पेश आ रहा है। वाह गाइस, ये रिवर्स में जा रहा है। काफी अच्छी ड्राइविंग स्किल है इसके पास, इस बंदे के पास। ओके, वाह, लेकिन वो ज्यादा ही कुछ अच्छी थी, बेचारा नीचे गिर गया। ओके, इसको दोबारा से लाइफ मिली है क्योंकि इन सबको एक बार लाइफ देने का चांस है, तो एक बार कुछ नहीं होता। राइट, ओके ओके, वाओ, इसने भी गाइस दूसरे चांस में कंप्लीट किया है। ओके, ऑलराइट, ओके, मिस्टर जीरो की बारी। ओके, मिस्टर जीरो लेके जा रहा है अपनी प्राडो को। ओके, मिस्टर जीरो नीचे गिर जाएगा, मुझे ऐसा फील हो रहा है। ओ देखो, बच गया। फिर बच गया। ओह, वाओ वाओ, मिस्टर जीरो तो काफी अच्छा ड्राइवर है, लेकिन नीचे गिर गया। ऑलराइट, ओह फिर नीचे गिर गया गाइस। ओके, मिस्टर जीरो दोबारा से वापस आ गया गाइस। इसने चीटिंग की है, इसको हम विनर नहीं मानेंगे। लेकिन गाइस, इसने लैंडिंग अच्छी की है क्योंकि काफी अच्छा लगा है। ओके, गोकू की बारी है।
गोकू बैठ गया है गाड़ी में। ओके, गोकू मेरा फेवरेट ही है ड्रैगन बॉल जी में। आपका फेवरेट कौन सा है मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। गोकू फिलहाल तक तो सही चला रहा है। गोकू की गाड़ी टूटना शुरू हो गई है गाइस। ओके, ओह गाइस फुल टूट गई है गाड़ी उसकी बेचारे की। ओह ओह वाह गाइस, गोकू ने कैसे कंप्लीट कर लिया। वाह गाइस, हाँ सही है। ओके, बैटमैन की बारी। बैटमैन के पास भी अच्छी गाड़ी है। हाँ हाँ, वाह गाइस, ओह ये कुछ अच्छी ज्यादा ही है। ओह चलो दोबारा से इसको लाइफ मिली है बैटमैन को। ओह वो फायदा नहीं उठा रहा गाइस इस लाइफ से। ओह गाइस इतना सा बचा था लेकिन फिर भी गिर गया। लेकिन इसको भी दोबारा से फिर लाइफ मिल गई है। वो ये भी चीटिंग कर रहे हैं गाइस। गाइस ये तो चीटर है, ये नहीं अच्छा। बैटमैन अच्छा नहीं किया बैटमैन ने। चलो डेडपूल की टर्न है अभी। डेडपूल भी अच्छा है गाइस, मेरा ये भी दूसरा फेवरेट एक्टर है। डेडपूल की गाड़ी भी अच्छी है गाइस, ब्लू शेड में। ओह दोबारा से डेडपूल दोबारा से करेगा। नहीं ऐसे नहीं चलते यार। ओह अब ठीक हुआ है गाइस। वाह वाह सही जा रहा है अब तो, काफी अच्छी चला रहा है डेडपूल। ओके कूल, हाँ सही है, सही जा रहा है। सही जा रहा है, अभी भी गिर ना जाए। इसको एक बार स्लो कर लेनी चाहिए क्योंकि स्लो के चांसेस तो हैं। कोई बात नहीं, वैसे भी यहाँ पे कम डिस्टेंस है तो गिरता नहीं नीचे। ऑलराइट, ओह वाह गाइस, ओह मिस्टर जीरो को उसने गिरा दिया नीचे। ये ओ so guys, this is it for this video. I will see you in the next video. Bye bye.